हेलो दोस्तों, मेरा नाम कैलाश और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रिकल फॉर ऑल सॉल्यूशन। तो दोस्तों, आज आपके सामने ये मिक्सी पड़ी है, तो आप समझ ही गए होंगे कि आज मिक्सी का काम है। दोस्तों, इसके अंदर जो है कार्बन की दिक्कत है। कार्बन कैसे ख़राब होता है, कैसे चेक करें कि कार्बन की ही दिक्कत है, तो उसको हम आपके सामने पहले आपको दिखा देते हैं। सबसे पहले इसे सीरीज में लगाया जाएगा। जैसे कि प्लग मैंने लगा लिया है, इसे ऑन करके देखेंगे तो ये रुक रुक के चलेगा। अभी देखिए ये बंद हो गया, फिर ठोकने पे चला। इस और बल्ब भी जो है इसका जो है बंद चालू बिलिंग करेगा, स्पार्किंग टाइप का। देखिए दोस्तों, ये ठीक से नहीं चल रहा है। आइए दोस्तों, अब इसको खोला जाए। खोलना, इसमें 4 नट लगे रहते हैं। चारों नट खोल करके कार्बन तक हम पहुंच सकते हैं। दोस्तों, ये खुल चुका है। कार्बन जो है हमारे यहाँ पे है, इसमें पत्ती लगी रहती है। पत्ती जो सीधी करके हमें इसको बाहर निकाल लेंगे। बड़ी ही आसानी से निकल जाता है। देखिए कैसे निकल गए आराम से। ये है कार्बन दोस्तों। ये थोड़ा सा घिसा हुआ है, लगता है ख़राब नहीं है। दूसरा भी निकालेंगे हम। उसी तरीके से इसको भी निकालना है दोस्तों। सावधानी से कोई और तार ना टूटे। ये निकल चुका दोस्तों। देखिए, ये देखिए छोटा है, एक्चुअली यही ख़राब है, एक ही कार्बन ख़राब है। ये देखिए, एक छोटा और एक बड़ा है, तो यानी कि हमारा जो छोटा वाला है वो ज़्यादा घिस चुका है। ऐसा किसी किसी केस में होता है कि एक ही घिसे, लेकिन यहाँ कार्बन की दिक्कत है। हम नया कार्बन लेंगे, कार्बन दोनों ही चेंज करेंगे हम, क्योंकि सेट ही आता है। लगाने का तरीका इस प्रकार है। इसको हम इसी तरीके से अंदर घुसा देंगे। इसमें एक यू टाइप की पत्ती होती है और बाकी जो दूसरी पत्ती है उसको सेम उसी तरीके से हम लॉक कर देंगे। देखिए दोस्तों, ये पत्ती हम सीधी घुसा देंगे, फिर इसको मोड़ देंगे हम इस तरीके से। ये एकदम ओके हो गया है ये। अब दूसरा वाला जो है सेम इसी तरीके से हम करेंगे। ज़रा भी मुश्किल नहीं है इसमें दोस्तों, कोई भी कर सकता है इसको। सेम उसी तरीके से ये भी लग जाएगा। ये भी लग ही चुका है लगभग दोस्तों। पत्ती डालनी है हमारे को। पत्ती जो हमें डालनी है एकदम लॉक उसको कर ले इस तरीके से, जो बाहर ना आए। ये देखिए दोस्तों, ये भी लग चुका है हमारे को। अब ये पत्ती मोड़ लेंगे। ये भी पूरा कंप्लीट हो गया। अब इसको टेस्ट करके दिखाया जाएगा ये सही भी है या नहीं। ये पहले कैसे चल रहा था और अब कैसे चलता है। देखिए दोस्तों, बिल्कुल अच्छा चल रहा है। हमारा जो कार्बन जो है वो ख़राब था, अब बिल्कुल अच्छा चलने लग गया। अब बल्ब जो है आप देखिए एकदम डायरेक्ट जल रहा है, कोई बंद चालू की पोजीशन में नहीं है। बिल्कुल ओके है मिक्सी ये। कितना आसान था दोस्तों, ये देखा आपने। अब इसकी जो है कपलिंग भी ख़राब है, इसको भी बदलेंगे हम। इसको जो है पीछे से एक नट होता है उसको कसेंगे और फिर इसे खोल लेंगे। इसको मोटर पकड़ के भी जो है हम आर्मेचर पकड़ के इसको घुमा के खोल सकते हैं। नॉर्मल फिरकी है ये, चूड़ी वाली, विदाउट नट की। इसमें पेचकस की ज़रूरत नहीं होती है। इसे ही पकड़ के हमें घुमाना पड़ेगा, तभी ये बाहर आएगा। इसको हम ऐसे में अंदर हाथ डाल के मिक्सी का आर्मेचर पकड़ के इसको घुमा करके खोल लेंगे।
दोस्तों इसमें भी कोई मुश्किल नहीं है, ये भी आराम से खुल जाएगा। अब देखिए खुल चुका है। ये हमने नई फिरकी लगानी है, इस तरीके से हमने लगा दिया, फिर उसी तरीके से अंदर से पकड़ के इसको उल्टा घुमाना पड़ता है, उल्टी चौड़ी होता है दोस्तों। उल्टा इसको जब तक ये नहीं कसता रहेगा, इसे कसते रहेंगे दोस्तों। ये पूरा अच्छी तरीके से ये भी लग चुका है। इसको अब बंद कर दिया जाएगा। इसको बंद करने के बाद हम फिर से चला के देखेंगे दोस्तों। बहुत ही आसान है ये। अब इसको डायरेक्ट चलाया जाएगा। एकदम नई हो चुकी है मिक्सी, बिल्कुल अच्छी चल रही है। आप देख रहे हो किस तरीके से, एकदम ओके है दोस्तों। आपने देखा कि मिक्सी का कार्बन ब्रश कैसे चेंज होता है। तो दोस्तों जो लोग नए हैं मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें